बृहस्पति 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 वक्री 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 क्या फल देने जा रहे हैं वक्री बृहस्पति 14 मई 2020 से। नमस्कार, मैं एस्ट्रोलॉजर आर.के. वर्मा, लाल खिताब एक्सपर्ट, पंचकुला फ्रॉम इंडिया। देखिए, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, वह बेल आइकॉन का बटन अवश्य दबाइए। जो मेरे नए दर्शकगण हैं वो देखते हैं तो मुझे सब्सक्राइब अवश्य करिएगा और बेल आइकॉन का बटन अवश्य दबाएं ताकि जितने भी मेरे वीडियो हैं आप तक पहुंच सके एस्ट्रोलॉजी करें। देखिए, आज मैं एक अहम चर्चा करने आया हूं। बृहस्पति देव, सभी ग्रहों के गुरु बृहस्पति। आइए मंत्र जाप करें। पहले बृहस्पति को प्रणाम करें। ओम बृहस्पते नमः। ये मंत्र जो है बृहस्पति देव का है, जिनको हम प्रसन्न कर सकते हैं उनके मंत्र उच्चारण के साथ। देखिए, कुंडली में बृहस्पति का क्या अहम रोल होता है। कुंडली में बहुत सारा रोल है। देखिए, सभी ग्रहों के गुरु हैं बृहस्पति। तो बृहस्पति जो है इस समय भारतवर्ष की कुंडली में भी, सारों की कुंडली में भी, हम सभी की कुंडली में बृहस्पति नीच के चल रहे हैं। और आपको पता है नीच का प्रभाव क्या होता है, आप सभी भली भांति परिचित हैं इन चीजों से। देखिए, हिंदुस्तान ही नहीं, भारतवर्ष ही नहीं, सारे वर्ल्ड में बीमारी फैल चुकी है जिसका अभी तक कोई तोड़ नहीं पाया है। अब क्या होने जा रहा है, बृहस्पति वक्री से लोग डर रहे हैं। बहुत सारे वीडियो आ चुके हैं सोशल मीडिया पर कि डर वाले वीडियो हैं। मुझे भी बहुत सारे फोन कॉल्स आई हैं, बहुत सारे पोस्टें आई हैं कि वर्मा जी ये बृहस्पति वक्री होने जा रहा है, बहुत सारा डर लग रहा है। देखिए, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं, डरना किसी चीज से नहीं है। हमें इंसान एक बहुत बड़ी ताकत है। चाहे हम लॉकडाउन है, हम घरों में अंदर हैं, लेकिन फिर भी हमें डरना नहीं है, हमें सचेत रहना है और हमें एक दूसरे से दूरी बना कर रखना है। बृहस्पति क्या किया? बृहस्पति बहुत कुछ करते हैं हमारी कुंडली में। हमें IAS अफसर बनाते हैं, बहुत बड़ा अफसर बनाते हैं, राजपाट भी देते हैं, बहुत हमें ऊंचे ऊंचे ओहदों पर भी बैठाते हैं, प्रधानमंत्री बनाते हैं, राष्ट्रपति बनाते हैं और हमें घर बार देते हैं, बहुत सुंदर घर भी देते हैं और बहुत सुंदर हमारा वैवाहिक जीवन भी व्यतीत करवाते हैं। हमारा बहुत सारी ऐसे जो हमारे दिनचर्याएं हैं, बहुत सारी जो हमारे साथ बीती है, बृहस्पति की देन है। तो बृहस्पति क्या है वास्तव में? एक इस सौरमंडल में गैस, विभिन्न प्रकार की गैस का एक बहुत बड़ा गोला है, गोल आकार में है, बहुत बड़ा गोला है। आप नेट पर जाकर देख सकते हैं, उनमें विभिन्न प्रकार की गैसेस हैं। अब बृहस्पति नीच के हो गए। नीच का क्या काम है आप समझ गए मेरा इशारा। अब गला जो खराश है, ये खराश है, खांसी है, नजला है, जुकाम है, ये बृहस्पति की देन है। मार्गी बृहस्पति नीच के शनि के साथ मिलकर, मंगल के साथ मिलकर इसने क्या किया, आज तक गला खराब है, लोगों का खराश हो रही है और नजला जुकाम भी हो रहा है और इस बीमारी की ओर भी हम अग्रसर हो रहे हैं। अगर आप उपचार करते हैं, डॉक्टरी सलाह लेते हैं तो काफी कुछ तक हम इसको काबू में कर सकते हैं। लेकिन जो ग्रह के अकॉर्डिंग बृहस्पति मार्गी नीच के ने क्या किया, हमें नजला दिया, हमें जुकाम दिया, हमें खांसी दी, गले में खराश भी दी। लेकिन अब बृहस्पति वक्री होने जा रहे हैं 14 मई 2020 को 19:58 पर, यानी रात्रि के 7:58 से 14 मई से ये मार्गी हो जाएंगे और वक्री होकर ये मार्गी भी होंगे। आगे जाकर मार्गी होंगे 30 जून 2020 को धनु राशि में चले जाएंगे, तब अपनी राशि में। तो अब क्या है, जब बृहस्पति नीच के मार्गी थे तो हमें बहुत सारे रोग दिए, कष्ट दिए हमें। अब क्या है कि वक्री होने पर जो गले में खराश है, जो जुकाम है, हमें नजला है, गला खराब हो रहा है, तो वो धीरे धीरे ये ठीक होना शुरू हो जाएगा। ये ग्रह के अकॉर्डिंग है, ये बृहस्पति के अकॉर्डिंग हो रहा है सारी चीजें, जो चीजें भी हैं। तो हमें घबराना नहीं है, हमें सचेत रहना है और एक दूसरे से दूरी बनाकर रखना है। बृहस्पति जो है वो गुरु ग्रह है और भगवान श्री हरि विष्णु ही इनके अधिपति हैं। तो एक मंत्र जाप अवश्य करना चाहिए हमें बृहस्पति देव का। अब उनकी बातचीत हो रही है। ओम बृहस्पते नमः। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं, आपके लगन के अकॉर्डिंग बृहस्पति नीच के बृहस्पति वक्री दिशा में जा रहे हैं। तो वक्री का एक चीज और बता दो, मार्गी में जब ग्रह माइनस होता, नीच का बृहस्पति मार्गी थे तो उन्होंने नुकसान किया। अब ये चलेंगे उल्टा, पीछे की तरफ। पीछे जो चलता है ग्रह तब
तब ये उल्टी दिशा में चलता है तो इसकी जो वेव्स हैं, जो माइनस वेव्स हैं, ये कम होनी शुरू हो जाएगी। इसलिए ये मेरी भविष्यवाणी है, ये मेरी प्रेडिक्शन है। अब गला खराब, खांसी, जुकाम का जो रोग हम लोगों को लगा हुआ था, जो प्लानिटरी हो रहा था, वो अब धीरे धीरे ठीक होना शुरू हो जाएगा। तो मेष लगन वाले, सबसे पहले मेष लगन में बृहस्पति जो है आपके दशम भाव में, आपके कार्यों में थोड़ी से जो रुकावट आ रही थी वो अब धीरे धीरे खुलनी शुरू हो जाएगी। अगर आप दान पुण्य नहीं करेंगे, नास्तिक बनेंगे तो ज्यादा उचित होगा। लेकिन हाँ, अपने पिता का कहना मानिएगा। पिता का कहना नहीं माना तो आपको लॉसेस हो सकते हैं। पिता का कहना मानिए, उससे ज्यादा आपको फर्क पड़ेगा। अब वृषभ लगन वाले भाग्य स्थान में बृहस्पति नीच के, अब जो आपके कार्यों में रुकावटें आ रही थी, अब धीरे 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 वो स्पीड ब्रेकर्स थे जो वो हटने शुरू हो जाएंगे आपके, ये पक्की बात है। और मिथुन लगन वाले जो प्राणी हैं, अब सेहत जो खराब थी आपकी, नजला, जुकाम, खांसी, बहुत बुरे हालत से सांस लेने में दिक्कत थी, तो अब ये सांस लेना या गला खराब होना जो खराब था वो धीरे धीरे आपके लिए ठीक होना शुरू हो जाएगा। लेकिन डॉक्टरी सलाह अवश्य लीजिएगा आप। कर्क लगन वाले प्राणी जो है, कर्क लगन वाले जो हैं, घर में धुआं ना करें, कच्चा धुआं ना करें आप, और धूप अगरबत्ती मत जगाइएगा, और घर में मंदिर हो तो हटा देना ही ज्यादा उचित होगा। माफी मांगकर आप मंदिर हटा सकते हैं, मूर्तियां ना रखें, और लेकिन भगवान की जो आपकी इष्ट है पूजा अर्चना आप कर सकते हैं। और सिंह लगन वाले जो हैं, सिंह लगन वालों को लिए बहुत ही सौभाग्य वाला ये वक्री ग्रह होने जा रहा है। सौभाग्य होगा आपका भाग्य बेनिफिट देगा आपको। अगर आप गोल्ड धारण करते हैं, गोल्ड जितना धारण करेंगे उतना ही आपको बेनिफिट्स होंगे, पैसा भी आएगा, बहुत कुछ बेनिफिट्स होने वाले हैं आपको। कन्या लगन वाले जो विद्यार्थी हैं, उनको पढ़ाई में जो दिक्कत आ रही थी वो अब हटनी शुरू हो जाएगी। जो आपकी संतान है आपके कहने अनुसार कार्य करेगी। तुला लगन वाले जो प्राणी हैं, बृहस्पति वक्री, यहाँ पर आपका जो अगर मकान लेना चाहते थे, नहीं बन रहा था, वो मकान भी बन सकता है। आपकी जो पदोन्नति होनी थी वो भी हो सकती है। बहुत सारे कार्य आपके सिद्ध हो जाएंगे और बड़े बड़े लोगों से संपर्क बढ़ेगा, आपकी मदद करेंगे बड़े लोग। वृश्चिक लगन वाले जो प्राणी हैं, अपने भाई बंधुओं से जरा बनाकर रखिएगा। आप अगर नहीं बनाकर रखेंगे तो फिर आपको लॉसेस हो सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। धनु लगन वालों के लिए थोड़ा जो पैसा जो नहीं आ रहा था आपके पास, जो बड़ा कुछ तंगी का माहौल था, वो अब धीरे धीरे 14 मई के बाद थोड़ा सोल्यूशन होना शुरू हो जाएगा, पैसा आना शुरू हो जाएगा। एक आप गोल्ड को संभाल कर रखिए, आप पीले कपड़े में बांध कर रखेंगे तो ज्यादा उचित होगा, गुम भी हो सकता है आपका गोल्ड, ये ध्यान रखिएगा। अब आगे मकर लगन वालों के लिए बहुत ही उचित समय इस वक्त। जो भी आप कार्य करते थे, जिसकी भी मदद करते थे, वो कहते हैं ना, मदद कर कुएं में डाल, नेकी कर कुएं में डाल, ठीक है। तो वो हिसाब चल रहा था, लेकिन अब सुधार होना शुरू हो जाएगा। बृहस्पति वक्री से आपको बेनिफिट होने वाले हैं। अब कुंभ लगन वालों को ध्यान देना होगा, थोड़ा सा ज्यादा बातें ना करिएगा, गले में कुछ भी धारण मत करिएगा, और कोई चलता साधु संत फकीर मिल जाए उनको एक भी पैसा आप दान मत करिएगा, ये ध्यान रखिए। गरीब को कर सकते हैं आप, साधु जो भगवे कपड़े पहनते हैं उनकी मदद नहीं करिएगा, अगर करेंगे तो आपको लॉसेस हो जाएंगे। अब मीन लगन वाले जो प्राणी हैं, मीन लगन में बृहस्पति जो है, जो आपका व्यापार था या कहीं पैसा रुका हुआ था, आपका पैसा मिलने के आसार बन सकते हैं। एक पीला रुमाल कॉटन का जेब में रख लीजिएगा। ये था 12 लगनों पर मेरा आपका ये भविष्यवाणी बृहस्पति वक्री की। देखिए, एक चीज मैं सिंपल उपाय आपको बता दूं, आपको वो सभी हम कर सकते हैं। कोई बाकी आपकी जन्मपत्री में बृहस्पति कहाँ, वो उसकी भविष्यवाणी अलग होगी, वो उसके अकॉर्डिंग ही होगा। आप ऐसा करिए, दूध ले लीजिए, दूध का तिलक माथे पर लगाइए, दूध का तिलक माथे पर लगाइए, वही आपको काफी कुछ देने में सामर्थ्य है। और रुद्राक्ष की विधि भी आप जरूर अपनाइए। रुद्राक्ष पहना इस समय बृहस्पति वक्री के दौरान, रुद्राक्ष आप धारण करते हैं विधि पूर्वक पूजा अर्चना करके, तो आपको सौभाग्यशाली वक्त की प्राप्ति होगी, सौभाग्यशाली राह मिलेंगे, बहुत कुछ हो सकता है आपके लिए। अब मुझे आज्ञा दीजिए, नमस्कार।